हेलो गाइस, वेलकम टू टेक यासर यूट्यूब चैनल। और आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले Xiaomi के मी ब्लूटूथ स्पीकर मिनी का और करेंगे इसका रिव्यू और बताऊंगा कि क्या ये आपको 1300 की प्राइसिंग में लेना चाहिए, वैल्यू फॉर मनी है या नहीं है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर है मी ब्लूटूथ स्पीकर का बॉक्स। यहाँ पर आपको Xiaomi की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी और यहाँ पर स्पीकर की डिज़ाइन देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन है चाइना की कि ये कहाँ पर बना है, कंपनी का नाम वगैरह। यहाँ पर आपको स्पीकर का कलर दिया हुआ है और कुछ नंबर वगैरह दिया हुआ है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ब्लूटूथ का वर्जन वगैरह कितना लॉन्ग डिस्टेंस तक ये चलता वगैरह लिखा हुआ है। तो गाइस मैं तो इसे यूज़ कर चुका हूँ, बट आपके लिए अच्छा सी इंप्रेशन के लिए मैंने अनबॉक्स करा, इसे वापस कर देता हूँ आपको बताने के लिए। बट मैं आपको इसके बाद रिव्यू देने वाला हूँ। और गाइस यहाँ पर आपको ये मिल जाता है, पढ़ना है तो आप पॉज करके पढ़ सकते हो। यहाँ पर आपको पूरी डिटेल मिल जाती है। अगर आप ये पढ़ोगे भी तो आप समझ जाओगे कि स्पीकर में आपको क्या फीचर मिलता है और क्या कुछ देखने को मिलता है। तो गाइस इसे जल्दी से साइड में रख देते हैं। यहाँ पर हमारे मेन कंटेंट की तरफ आते हैं तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा Xiaomi का ब्लूटूथ स्पीकर और ये है स्पेस ग्रे कलर का। और गाइस बहुत ही अच्छा है यार। और अगर बात करते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी और ओवरव्यू की तो यहाँ पर आपको ग्रिल मिल जाती है और यहाँ पर जो मेटल की पूरी बॉडी बनी हुई है, जी हाँ, एल्यूमिनियम का यूज़ करा गया है। प्लास्टिक आपको यहाँ पर कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पर आपको माइक्रोफोन मिल जाता है, जी हाँ, आप इससे कॉल पे बात कर सकते हो, कॉल रिसीव कर सकते हो, एंड कर सकते हो। और गाइस यहाँ पर आपको मॉडल नंबर ये मिल जाता है, मेड इन चाइना की ब्रांडिंग है। यहाँ पर मी ब्लूटूथ स्पीकर मिनी लिखा है, मैन्युफैक्चर बीजिंग में हुआ है, जी हाँ, मी की ब्रांडिंग। और यहाँ पर इनपुट आपको 5 वोल्ट 300 mAh की चार्जिंग ये सपोर्ट करता है। हाई भी आप लगा सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। और यहाँ पर आपको ये देखने को मिल जाता है। और गाइस मैं अभी रिव्यू स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर इसका रिव्यू ये मैं यूज़ कर रहा हूँ, ऑलमोस्ट मुझे 10 डेज आराम से हो गया इसे यूज़ करते हुए। तो जल्दी से इसकी साउंड की क्वालिटी की बात करूँ तो बहुत ही अच्छा साउंड है। और सबसे अच्छी यूनिक इसका जो पॉइंट है वो है इसका कॉम्पैक्ट पोर्टेबिलिटी की मतलब बात। यहाँ पर आपको बहुत ही कॉम्पैक्ट साइज का ही मिलता है, बहुत ही पोर्टेबल है। आप इसे जेब में भी रख सकते हो, पॉकेट में भी रख सकते हो, टॉप शर्ट के जेब में भी आ जाएगा। बहुत छोटा यार, मतलब ये मेरा हाथ है यहाँ पर, जैसे कि आप देख सकते हो। आप मिनी डायनामाइट इसे बोल सकते हो। बहुत ही स्पीकर की मैं आपको साउंड क्वालिटी बता देता हूँ। यहाँ पर मैं अपना फ़ोन लाता हूँ तो गाइस आपको सेटअप बता देता हूँ। ये आपका फ़ोन है, फ़ोन में आपको ब्लूटूथ स्पीकर, यहाँ पर आपको ऑन एंड ऑफ का बटन दिया हुआ है। आपको ये लॉन्ग प्रेस करके रखना है तो यहाँ पर आपको LED इंडिकेटर भी दिया हुआ है। तो गाइस जैसा कि देख सकते हो यहाँ पर ये चालू हो गया, इसलिए ब्लू और रेड लाइटिंग जल रही है। तो गाइस इसे रख देते हैं और यहाँ पर मैं कोई सॉन्ग प्ले कर देता हूँ। सपोज ये कर लेते हैं जी, रुक जाइए, पहले तो इसे सेटअप करना पड़ेगा। सो गाइस ये मैं ब्लूटूथ पे ऑन कराओ, यहाँ से मैं ब्लूटूथ अपना ऑन कर लेता हूँ। और सो गाइस मैंने सेटअप कर लिया ब्लूटूथ को और यहाँ पर मैं आपको प्ले करके इसका साउंड क्वालिटी बता देता हूँ। सो गाइस मेरा माइक थोड़ा दूर है, मैं अपना माइक को स्पीकर के पास ले जाके बता देता हूँ आपको कि कैसे आपको साउंड क्वालिटी देखने को मिल जाती है। तो गाइस जैसे कि आपने देखिए यहाँ पर जो साउंड क्वालिटी है स्पीकर की बहुत ही अच्छी है।
मतलब इसकी प्राइसिंग की बात करते तो यहाँ पर ये आपको मी स्टोर पे देखने को मिल जाएगा और इसकी प्राइसिंग करंट प्राइसिंग है 1299 रुपये, मतलब 1300 रुपये में आपको ये देखने को मिल जाएगा और वहाँ से जाके आप परचेस कर सकते हो। इसकी यूनिक मतलब मुझे इसकी प्रोज की बात करें तो यहाँ पर जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है, सबसे पहला इसका प्रोज है। सेकेंड प्रोज ये है कि ये बहुत ही पोर्टेबल है और कॉम्पैक्ट स्पीकर है। और थर्ड प्रोज है इसका कॉम्पैक्ट साइज के साथ में इसका जो साउंड की लाउडनेस है बहुत ज़्यादा है। बेस भी अच्छा है, बहुत ज़्यादा भी नहीं है, बहुत कम भी नहीं है, मतलब अच्छा डिसेंट सा बेस देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर ये आप अच्छा बड़ा हॉल वगैरह में तो यूज़ नहीं कर पाओगे, बट अगर छोटा रूम है तो वहाँ पर ये बहुत आप इसे एंजॉय कर सकते हो। तो गाइस इसकी बिल्ड क्वालिटी तो बहुत ही अच्छी लगी मुझे। और चार्जिंग टाइम की बात करते तो यहाँ पर लगभग इसको 1.25 से 2 घंटा 0 to 100% चार्ज होने में टाइम लग जाता है। और प्लेबैक की बात करें तो डिपेंड करता है, मतलब ऑलमोस्ट आपको 4 आवर का प्लेबैक देखने को मिल जाएगा नॉन स्टॉप आपको, यहाँ पर आप इसमें यूज़ कर सकते हो। तो गाइस ये था Xiaomi Mi ब्लूटूथ स्पीकर मिनी का। तो मेरे लिए 1300 रुपये में ये थोड़ा ओवर प्राइस है। अगर इसकी प्राइसिंग रहती 8-9 मतलब 1000 रुपीज़ तक भी रहती तो और अच्छा रहता, बट फिर भी स्टिल 1300 में अगर आपको कॉम्पैक्ट साइज का ब्लूटूथ स्पीकर चाहिए तो आप ये जाके ले सकते हो। डेफिनेटली बहुत ही अच्छा साइज है और बिल्ड क्वालिटी मुझे सबसे अच्छी लगी और साउंड भी बहुत ही अच्छा लाउड है। तो गाइज यही था मेरा रिव्यू Xiaomi Mi ब्लूटूथ स्पीकर मिनी का। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलता हूं आपसे इसी किसी वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू।